السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، خوش آمدید پروگرام رمضان کے سائے میں۔ آج ایک بار پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر محمد نسیم المدنی حفظہ اللہ، وکیل کلیت الشریعہ جامعہ محمدیہ منصورہ مالیگاؤں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں فضیلت الشیخ سرفراز فیضی حفظہ اللہ، ایک بہترین خطیب اور بہترین قلمکار۔ پچھلی مجلس میں ہم نے گفتگو کی تھی افطاری کے حوالے سے، اس مجلس میں بھی ہم گفتگو کریں گے افطاری کے حوالے سے کچھ نئے سوالوں کے ساتھ۔ آج کی اس مجلس کا جو پہلا سوال ہے وہ ہم شیخ سرفراز فیضی حفظہ اللہ سے کرتے ہیں۔ شیخ، سوال یہ ہے افطاری کے حوالے سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث میں افطاری میں جلدی کو امت کی خیر کی علامت کے طور پر پیش کیا گیا ہے کہ امت جب تک افطاری میں جلدی کرتی رہے گی تب تک امت بھلائی پر رہے گی۔ سوال اس بات کا ہے کہ یہ کیوں اتنی بڑی چیز ہو گئی افطاری میں جلدی کرنا، کہ اس کو رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کی خیر کی علامت کے طور پر پیش کیا۔ بہت سارے لوگ احتیاطاً افطاری میں تھوڑی سی تاخیر کرتے ہیں، اب وہ اتنی بری چیز کیوں ہو گئی کہ بھائی اس کا مفہوم مخالف جو ہوا کہ بھائی اگر کوئی تاخیر کرتا ہے جلدی کے بجائے تو گویا وہ اس خیر پر نہیں ہے، تو کیوں یہ اتنی بڑی چیز ہو گئی کہ جلدی کرنا خیر ہو گیا اور تھوڑی سی احتیاط میں تاخیر کرنا وہ خیر نہیں ہوا، کیا حکمت ہے؟ دیکھیے، افطار جلدی کرنے کے متعلق بہت زیادہ استحباب کے متعلق اور اس کی فضیلت کے متعلق حدیثیں آئی ہیں۔ بعض روایتوں میں اس کو اخلاق النبوہ کہا گیا ہے کہ انبیاء کے اخلاق یہ ہیں کہ وہ افطار میں جلدی کرتے تھے، اور یہ حدیث بھی ہے کہ امت خیر پر باقی رہے گی جب تک کہ وہ افطار میں جلدی کرتی تو خیر پر باقی رہنے کا افطار میں جلدی کرنے سے کیا تعلق ہے، یہ آپ کا سوال ہے۔ تو دیکھیے، اصل میں جب دین میں بگاڑ آتا ہے نا تو وہ بگاڑ جو ہے وہ مختلف سطحوں پر اس کے آثار دکھائی دیتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ اس کا معاملہ صرف افطار میں جلدی کرنے سے ہی متعلق ہے۔ اگر دین سے متعلق جو ہماری سوچ ہے اس میں بگاڑ آئے گا تو جو بہت سارے اس کے مظاہر ہیں اس میں سے ایک مظہر یہ ہے کہ لوگ جو ہیں شریعت کے احکام چھوڑ کر کے اپنا دماغ لگانا شروع کر دیں گے، غلو کرنا شروع کر دیں گے، اور شریعت کی حکمتوں کو بالائے طاق رکھ کر کے اپنی حکمتوں کی بنیاد پر شریع احکام طے کریں گے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ اپنے جذبات کو بنیاد بنا کر کے دین سازی یا شریعت سازی کرنا، اب یعنی اپنی عقل کو شریعت کے احکام پر مقدم کرنا۔ شریعت کہہ رہی ہے مغرب ہو گئی ہے، سورج غروب ہو گیا ہے، آپ کو افطار کرنا ہے، لیکن دماغ یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں، ہم کو ذرا سا احتیاط کرنی چاہیے اور پانچ منٹ سے محبت کی، ہاں رسول سے محبت کے نام پر، احتیاط کے نام پر۔ اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ غلو کا ایک مظہر ہے، دین کے اندر غلو کرنا، یہ دین کے اندر شدت پسندی، یہ بھی ایک طرح کی شدت پسندی ہے نا، کہ شریعت نے جہاں پر آپ کے لیے سہولت رکھی ہے وہاں شریعت کی سہولتوں کو قبول کریں، لیکن آدمی کو کبھی یہ لگنے لگتا ہے کہ میں سہولتوں کو بھی چھوڑ دوں گا۔ اور اللہ کے رسول نے فرمایا نا کہ مجھ سے زیادہ کوئی دیندار نہیں ہے، جو صحابہ آئے اور کہا کہ میں تو روزانہ ہی روزہ رکھوں گا، ایک نے کہا میں زندگی بھر شادی نہیں کروں گا، اور جو ہے ایک نے کہا میں رات رات بھر قیام کروں گا، تو اللہ کے نبی نے فرمایا دیکھو مجھ سے زیادہ متقی تم نہیں بن سکتے ہو۔ تو کوئی یہ سوچے نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو جو ہے جلدی کرتے تھے، لیکن ہم کو ذرا گنہگار لوگ ہیں، ہم اللہ کے رسول جیسے کہاں ہو سکتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی سے زیادہ احتیاط کرنے والے بن جائیں، تو آپ اللہ کے نبی سے زیادہ احتیاط کرنے والے نہیں بن سکتے، انبیاء سے زیادہ احتیاط کرنے والے نہیں بن سکتے۔ میں نے جو شروع میں بالکل ایک بات کہی تھی کہ ہمارا دین جو ہے نا وہ بہت ڈسپلن والا دین ہے، کہ جہاں پر حکم ہے کہ یہاں پہ ختم کر دینا ہے آپ کو کھانا پینا، وہاں ختم کر دینا ہے، جہاں پر حکم ہے کہ یہاں شروع کرنا ہے تو وہیں سے شروع کرنا ہے۔ یہ ہمارے دین کا امتیاز ہے، اس لیے بار بار کہا گیا نا کہ اہل کتاب کی مخالفت کرو، افطار جلدی کرو، یہ ہمارے دین کا امتیاز ہے کہ ہم جو ہے نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے آگے بڑھتے نہ پیچھے ہٹتے۔ تو جب یہ دین کا تصور لوگوں کا بگڑ جائے گا تو اس کے جو مظاہر ہوں گے اس میں سے ایک مظہر یہ ہے کہ لوگ افطار کے معاملے میں گویا اگر کوئی جلدی کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شریعت کی پابندی کر رہا ہے اور اپنے جذبات جو اس کے دلی جذبات ہیں ان کو ایک کنارے کر رہا ہے، شریعت کیا کہہ رہی ہے وہ کر رہا ہے، گویا اس لیے خیر کی علامت کے طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا۔ جزاک اللہ خیر۔ اسی افطاری ہی کے حوالے سے ہم ڈاکٹر نسیم حفظ اللہ سے گفتگو کرنا چاہیں گے کہ افطاری کا موضوع چل رہا ہے، افطاری کراتے ہیں بہت سارے لوگ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا حوالہ ہے اس میں کہ بھئی افطاری کرانا جو ہے یہ بہترین عمل ہے،
एक तस्वुर लोगों के यहाँ ये है कि भाई गरीब अगर है तो कुछ लोग कहते हैं भाई मौलाना इफ्तारी करने के लिए कोई मिलता नहीं है। मैंने अपने खुद कान से सुना है कि अब इफ्तारी किसको कराएं, कोई गरीब नहीं दिख रहा, कोई मुस्तहिक नहीं दिख रहा कि उसको इफ्तारी कराए, ऐसा लोग कहते रहते हैं। तो क्या ऐसा है कुछ क्या कि मतलब अमीर गरीब की कोई तफरीक है इफ्तारी कराने में, या ऐसा हो कि भाई चलो गरीब ज़्यादा बेहतर है और बकिया सबसे इफ्तारी करवा सकते हैं, या करना भी खुद दूसरे के यहाँ जाना भी, इसमें भी एक मसला होता है। आपके इस सवाल पर आने से पहले, इससे पहले एक सवाल ये मुनासिब है कि इफ्तारी कराने की क्या फजीलत है? जी जी, इफ्तारी कराने का हमारी शरीयत में क्या कॉन्सेप्ट है, क्या उसकी अहमियत और क्या फजीलत जी है? जी, ये इंतहाई, ये अफजल तरीन आमाल में से अमल है। किसी इंसान को, किसी रोज़ेदार को इफ्तारी कराना ये इतना अजीम अमल है, इतना बड़ा सवाब का काम है। आप इस हदीस से अंदाज़ा लगाइए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मन फत्तरा साइमन कान लहू मिस्लो अजरिही, जिसने किसी रोज़ादार को इफ्तारी कराया तो उस रोज़ादार को जितना अजर मिलेगा उतना ही अजर इस इफ्तारी कराने वाले को मिलेगा। जी, और आगे आपने कहा कि उस रोज़ादार के अजर में से कुछ कमी नहीं होगी, यानी जो इफ्तारी कर रहा है, जो इफ्तारी कर रहा है उसके अजर में कोई कमी नहीं होगी, बिल्कुल नहीं, उसको जो मिलने वाला है वो मिलेगा, इसको डबल मिलेगा, हाँ उसको जर्रा बराबर उसके उसमें कमी नहीं होगी, और जो इफ्तारी करा रहा है इसको उसी के बराबर इसको सवाब मिलेगा। मिस्ल का मतलब होता है बिल्कुल उसी के बराबर। आप तस्वुर कीजिए थोड़ी देर के लिए रुक करके, कितना बड़ा अजर का काम है। इस हदीस को जो है उस हदीस से मिला देंगे, एक तरफ अल्लाह ताला फरमाता है कि रोजा मेरा है, हाँ, उसका अजर मैं दूंगा, दूसरी तरफ फरमा रहे कि इफ्तार करा दो तो उसके आप बराबर जिसको 10 लोगों को आपने इफ्तारी करा दिया एक मजलिस में बैठा करके, 10 लोगों के रोजे का सवाब आपको मिला। अच्छा, जितना अच्छा रोजा, मतलब उस रोजे की पूरी कैफियत का सवाब। मुमकिन है वो आदमी जिसको आप करा रहे हैं बहुत नेक हो, हम नहीं जानते हैं किसी के बारे में कि उसका अमल कितना महबूब है अल्लाह ताला के नजदीक और कितना दर्जा उसका लिखा गया होगा, अल्लाह दर्जा लिखा गया होगा, ये कितना बड़ा अजर का काम है। लेकिन अफसोस जो मैं इस वक्त देख रहा हूँ खासतौर से अपने समाज में, इसकी अहमियत को या तो लोग समझते नहीं है या समझ करके इसको इग्नोर करते हैं। ये बहुत बड़े अजर का काम है और इसको रिवाज देना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये चीज बहुत ज्यादा थी, तो ये बहुत फजीलत वाला और बहुत अजर वाला काम है। हाँ, उस पर जो है इंसान को हरीस होना चाहिए। अब आपके सवाल पर आते हैं कि इफ्तारी कराना तो इतना अहम है, हमने जान लिया, हम किसको कराएं? बाज़ लोगों के दिमाग में ये शुबहा या ये गुमान होता है कि भाई इफ्तारी करने वाला तो कोई मिल नहीं रहा है, किसको कराएं? शायद उनके दिमाग में ये तसव्वुर होता है कि इफ्तारी किसी गरीब मिस्कीन को ही कराना है ना, कोई अमीर आदमी है तो उसको हम इफ्तारी कैसे कराएंगे? ऐसी बात नहीं है। मन फत्तरा साइमन, हदीस में आम लफ्ज है, साइमन किसी भी रोजादार को आपने इफ्तारी कराया आपको उसका अजर मिलेगा, चाहे अमीर हो गरीब हो। और यहाँ एक बात और ध्यान में रहनी चाहिए, मैंने जो मुशाहदा किया है, बाज़ लोगों से जब आप कहो कि हमारे घर आइए इफ्तारी कर ले, या मैं फला जगह इफ्तारी का प्रोग्राम में रख रहा हूँ वहाँ पे आइए इफ्तारी कर ले, वो ये सोचते हैं मैं कोई भूखा नंगा हूँ, मैं जो है इफ्तारी करने जाऊँ उनके यहाँ, क्या मेरे पास खाने के लिए अल्लाह ताला ने नहीं दिया है? आप याद रखें, अगर आप इफ्तारी करने इस जज्बे से जा रहे हैं कि खैर पर, भलाई पर मैं इसकी मदद कर रहा हूँ और मेरे जाने की वजह से इसको अजर मिलेगा, अगर आप ये नियत है तो इंशाल्लाह आपका अजर बढ़ेगा और आपको इस पर अलग से सवाब मिलेगा। ताउन अलल बिर है, दावत का कबूल करना भी, दावत का कबूल करना प्लस इफ्तारी, प्लस आप ये नियत कि उस इंसान को मेरे रोजे की वजह से उसको भी अजर मिलेगा, ये ताउन अलल बिर है। तो ये जज्बा अपने दिल के अंदर रखना चाहिए, ये नहीं सोचना चाहिए कि इफ्तारी हमको इसलिए कराया जा रहा है कि जो है हमारे पास है नहीं, अल्लाह ने आपको दिया है लेकिन फिर भी जो है ये एक अजर का काम है और आप इसमें मदद कीजिए। तो इफ्तारी के लिए जरूरी नहीं है कि कोई गरीब इंसान हो, सब इसमें बराबर है, किसी को भी इफ्तारी कराई जा सकती है। लेकिन उलमा ने कहा है कि जो ज्यादा जरूरतमंद हो, मान लीजिए बहुत सारे लोग होते हैं गरीब मिस्कीन और बहुत अच्छा मुयस्सर नहीं होता है, कितने लोग तो ऐसे होते हैं कि मुयस्सर ही नहीं होता है, तो ऐसे लोगों को कराने में जाहिर है आपको एक तो इफ्तारी कराने का सवाब मिलेगा, दूसरा वो गरीब इंसान है, भूखा इंसान है, अगर आपने ये नियत करके किया कि इसको मैं खाना खिला दूंगा एक वक्त का, तो उसका अजर भी आपको मिलेगा। तो अगर ऐसे चंद लोग इकट्ठा हैं जहाँ कुछ गरीब हैं कुछ अमीर हैं और आपको दो चार लोगों की ही गुंजाइश है इफ्तारी कराने के, तो गरीब का आप इख्तियार कीजिए, वो ज्यादा। एक जरा सा मैं इसमें और इजाफा करना चाहूंगा कुछ चीजें, एक चीज और ऐसी है हमारे इफ्तार कराने के हवाले से जो आहिस्ता आहिस्ता मफकूद होती जा रही है,
वह है रिश्तेदारों को इफ्तार कराना। यानी एक उसूली बात यह है कि जितनी भी नेकियां हुस्न सलूक से मुतालिक हैं, एहसान से मुतालिक हैं, वो अगर आप रिश्तेदारों के साथ करते हैं तो आपका सवाब जो है ना वो डबल हो जाता है। यानी इफ्तार कराने का भी आपका सवाब हो गया और सिला रहमी का सवाब, सिला रहमी जो बहुत बड़ी नेकी, रिश्तों को जोड़ने का सवाब, जो इतनी सारी हदीसें हैं सिला रहमी और रिश्तों को जोड़ने के हवाले से, तो आपको इफ्तार कराने का भी सवाब मिल गया। और प्लस जो हमारे यहाँ, क्योंकि बहुत बड़ा मसला है कि आहिस्ता आहिस्ता जो रिश्तेदारों के आपस में ताल्लुकात है वो कमजोर होते जा रहे हैं, खासतौर पर शहरों में। बल्कि लोग ये करते हैं कि अपने करीबी को नहीं, मतलब उससे कुछ कुछ मामला रहता है तो दूसरों को बुलाते हैं, दूसरों को तरजीह देते हैं रिश्तेदारों को, खुसूसी तौर पे उसमें सिला रहमी का सवाब, जैसे सदक़े के बारे में आता है कि आम आदमी को सदका करने तो सदक़े का सवाब है, लेकिन अगर कोई ख़ानदान का आपका है उस पर सदका करते हैं तो आपका एक सवाब और इजाफा हो जाता है, वो रिश्ता जोड़ने का सवाब। खासतौर पर नाजरीन को एक बात मैं ये भी बताना चाहूँगा कि हमारे यहाँ इफ्तार कराने का ज़रा सा एक मिजाज जो होता है वो सियासी पार्टियों की तरफ से, जो इफ्तार पार्टियाँ होती हैं, तो ठीक है वो इस हद तक के तो ठीक है, इफ्तार पार्टियाँ होनी चाहिए कम से कम किसी दर्जे में, कोई खैर हमारे यहाँ मौजूद है, लेकिन एक जहन बाज़ मरतबा ये बन जाता है, ख़ासतौर पर जो लोग सियासत में हैं या लीडर हैं या नेता हैं, तो उनके जहन में बाज़ मरतबा ये होता है, मैं सबके बारे में ये बात नहीं कह रहा हूँ, लेकिन बाज़ मरतबा ये होता है कि अल्लाह ताला से खैर और अज्र की उम्मीद से ज़्यादा अपनी सियासत को चमकाना, अपना नाम पैदा करना, रियाकारी, इस तरह के जज्बात आ जाते हैं। तो अभी शेख ने बताया कि इतना बड़ा सवाब है इफ्तार कराने का, लेकिन ये कितनी अफसोस की बात है कि दुनिया में ज़रा सी शोहरत के लिए, ज़रा सा अपना नाम पैदा करने के लिए और ज़रा सी अपनी सियासत चमकाने के लिए इंसान जो है वो इतने बड़े खैर से महरूम हो जाए। तो ये रियाकारी जो है वो बहुत बड़ा जरिया हमारे यहाँ इफ्तार पार्टियों के ज़रिए से बन गया है, इससे ज़रा सा परहेज़ करना चाहिए। और ख़ास तौर पर बाज़ मरतबा ये भी देखने में आता है कि इस तरह के लोग जो निस्बतन मुसलमानों के जो हैं वो दुश्मन भी होते हैं और उनकी इफ्तार पार्टियों में भी लोग शरीक हो जाते हैं, बल्कि इफ्तार पार्टियां जो हैं वो बाज़ मरतबा उसके वो नुकसानदह असरात भी होते हैं, तो उसके भी मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर करना चाहिए, रियाकारी से बचना चाहिए। इफ्तार कराने का या इफ्तार पार्टी का भी आप एहतमाम कर रहे हैं तो वो खालिसतन लिवजिल्लाह होना चाहिए, अल्लाह को खुश करने के लिए इफ्तार पार्टियाँ कराएँ, अपनी सियासत चमकाने के लिए, अपना नाम बुलंद करने के लिए, अपने वोटर जमा करने के लिए इफ्तार पार्टियां ना करें। जज़ाकअल्लाह खैर। अच्छा, आप दोनों जब ये जवाबात दे रहे थे तो एक और बात मेरे जहन में आई, वो ये कि इफ्तारी में एक तरह का बहुत हमारे यहाँ कल्चरल गुलू है, मतलब बहुत सारे फ्रूट्स, बहुत सारे पकवान। अच्छा, जो औरतें घर की होती हैं वो मतलब तलने भुलने ही में इतनी ज़्यादा व्यस्त हो जाती हैं, मशगूल हो जाती हैं कि वो इबादत के जो काम है, तिलावत के जो काम है वो कम कर पाती हैं, और शौहर भी घर के जिम्मेदार भी मतलब बहुत सारा ख़रीदने के चक्कर में काफ़ी इबादतों से महरूम हो जाते हैं। तो क्या मतलब ये जो एक तरह का कल्चरल गुलू है, इसके बारे में आप दोनों से मैं मुतवज्जा होना चाहूँगा कि क्या बात है इसमें। ये मैं कहना चाहूँगा ना एक बात, अभिषेक इंशाल्लाह बताएंगे वजात, हमारे यहाँ रमज़ान का ताल्लुक भूखा रहने से ज्यादा खाने से है। यानी जब रमजान तसव्वुर में आता है तो लोगों के जहन में मतलब ये नहीं आता, हर तरह का टेस्ट आने लगता है, लोगों के जहन में भूख आती ही नहीं है, लोगों के जहन में खाना आता है, खाने आते। बल्कि आप देखिए ना, आप गूगल वगैरह पे सर्च करें तो आप रमजान की तैयारी, तो रमजान की तैयारी में आपको ये नहीं मिलेगा कि आप अपने नफ्स को पाकीज़ा कर लें, अपनी नीयत दुरुस्त कर लें, फजाइल याद कर लें। आपको रमजान की तैयारी में ये मिलेगा कि फला डिश कैसे बनाई जाए, फला डिश कैसे बनाई जाए, फला शरबत कैसे बनाया जाए, नई नई चीजें लॉन्च होती हैं। बहुत अफसोस की बात है कि रोजे की हिकमतों में यह बयान किया गया कि आप अपने नफ्स पर काबू रखना सीखें ना, और हमारे यहाँ हो गया कि हम नफ्स को आजाद छोड़ते हैं, खाने पीने का मौसम बाहर, मौसम बाहर इतना खाते हैं रमजान में मुसलमान, और आप हालात देखें शायद कि कोई कम्युनिटी एक महीने में उतना नहीं खाती होगी जितना मुसलमान रमजान में खाते हैं। और देखिए हदीस में भी, सलफ के अकवाल में भी बहुत ज्यादा खाने और खाने की तरफ बहुत ज़्यादा तवज्जो देने में एक तरफ एक कराहत वाली बातें आती है, लगने भी की हदीस है कि जो सबसे बुरा बर्तन आदमी भरता है वो उसका पेट है, और आपको ताबईन से बहुत सारे अकवाल ऐसे मिलेंगे कि वो पेटू लोगों की नफरत में, बताना जिनको कहते हैं, उनकी कराहत में बहुत सारी हदीसें आती हैं, लेकिन आप देखिए कि वो रमज़ान में जो है खाने की तरफ बहुत तवज्जो होती है और उससे इबादत की तरफ तवज्जो हट जाती है। ख्वातीन का भी मामला है कि वो पूरा दिन यानी सहरी बनाने से दोपहर से चालू हो जाती हैं। हाँ, वो सुबह से ही चालू होती हैं, वो सहरी के लिए भी सुबह से चालू होती हैं, थोड़ा सा बीच में वक्त मिला फिर उसके बाद वो सोने की ओर उठी तो फिर इफ्तार की तैयारी में लग जाती हैं, उनका रोज़ा उस वजह से ख़राब होता है। खाने वाले खाना खाने के बाद क्या इबादत कर पाते हैं, यानी इफ्तार इतना ठूस करके कर लेते हैं कि तरावी पढ़ना लोगों के लिए भारी हो। और गलियां भी मशहूर हैं, मुख्तलिफ गलियां भी मशहूर हैं। जज़ाकअल्लाह खैर। तज़किया के हवाले से, की जरूरत तज़किया के हवाले से गुफ्तगू, डॉक्टर साहब थोड़ा फिकही लिहाज से आप कुछ फरमाइए। अगर आप शरई हुक्म में जाएंगे कि इसका ये जो बहुत ज्यादा खाते पीते हैं इसका हुक्म, मैं कल्चरल गुलू मतलब कहा बिल्कुल, तो हमारी शरीयत खाने पीने से मना नहीं करती है। शरीयत का इस सिलसिले में उसूल है, कुरान की आयत है, वकुलू वशरबू
वला तुसरिफु। जहां पर खाने पीने की छूट दिया शरीयत ने, वहीं पर कहा इसराफ मत करो, यानी फजूल खर्ची मत करो। यहां तक कि ये फजूल खर्ची इबादत में भी मज़मूम है, ये मतलूब नहीं है। जी जी, वो हदीस मारूफ है कि वजू करते वक्त पानी गिराने में फजूल खर्ची ना करो, यहां तक कि आप बहते हुए नहर पर हैं वहां पे भी आप ज्यादा पानी मत इस्तेमाल करो, जरूरत भर का इस्तेमाल करो, वहां भी फजूल खर्ची नहीं करनी है। एक तो देखिए इबादत है वजू, जिसके जरिए आप नमाज पढ़ेंगे, कुरान पढ़ेंगे, इबादत करेंगे। जी जी। दूसरा, पानी सामने बह रहा है नहर का, दरिया का, वहां पे भी मना किया गया है। जी जी। खालिस इबादत की हालत में भी मना किया गया है इसराफ से। जी जी। तो ये जो इफ्तारी का मसला है, अगर हम उसमें इसराफ कर रहे हैं, जहां एक तरफ नेक काम कर रहे हैं वहीं तरफ एक जो है ऐसा काम कर रहे हैं जो मना है, तो इसराफ नहीं होना चाहिए। बाकी रंग बिरंगी और तरह तरह के पकवान खाना शरीयत से मना नहीं करती है, बिल्कुल शरीयत इससे मना नहीं करती है, आप खाइए अल्लाह ताला ने, लेकिन मकसद पे ध्यान रहे। हाँ, मकसद पे ध्यान रहे, मकसद अवली फौत ना होने पाए और इसराफ ना होने पाए। रमजान में हमने देखा है खाने फेंके बहुत जाते हैं, जरूरत से ज्यादा लोग ले आते हैं मार्केटों से, मतलब खाने फेंके बहुत जाते हैं, कितने गरीब और मिस्कीन ऐसे हैं जिनको मुयसर नहीं होता है और हम उसको जाये करते हैं, तो इस पर ध्यान रहनी चाहिए कि इसराफ नहीं। अच्छा, एक बात और ये भी जहन में आ रही है कि बोल देना चाहिए कि इफ्तार कराने में जो है वो एक पेश नज़र ये बात भी होनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया कि उज़ेदार का सवाब इफ्तार कराने वाले को भी मिलता है, तो आदमी इफ्तार के लिए उन लोगों का भी इंतखाब करे जो नेक लोगों को खुसूसी तौर पे अपने यहाँ इफ्तार की दावत तरजीही तौर पे। अल्लाह के नबी की हदीसें भी हैं, अफ्तार इंदकुमुस साइमुन वकला तआमकुमुल अबरार, कि तुम्हारे यहाँ रोजेदार इफ्तार करें और तुम्हारा खाना जो है वो अबरार नेक लोग खाएं, वला याकुल तआमुका इल्ला तकी, मुत्तकियों के अलावा कोई तुम्हारा ना खाना खाए, तो उसमें इफ्तार का भी सवाब। और फिर ये कि मुत्तकी आदमी को आप खाना खिलाते हैं और आपके खाने से जो उसको कुव्वत मिलती है और फिर उस कुव्वत को वो अल्लाह की इताअत में सर्व करता है, उस इताअत का भी सवाब, वो दुआ करे आपके लिए उसका भी सवाब। ये रिश्तेदारों के अलावा एक खसूसी जहन में ये बात होनी चाहिए। हमारे यहाँ एक ज़माने तक इसका रिवाज था, अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह है कि आम तौर पर मस्जिदों में इफ्तार वगैरह भेजा जाता है, अहले इल्म को भी खिलाना चाहिए। इस पर भी एक पूरा बात करेंगे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन वअहसन जज़ा। नाज़रीन, आप लोगों ने समाअत फरमाया इफ्तारी कराने के हवाले से कि ये बहुत बड़ी फजीलत का काम और इसमें बहुत सवाब है और हम लोगों को इसमें खूब आगे आगे रहना चाहिए। इसी तरीके से एक जो बहुत ज़्यादा खाने पीने की जो बात आई, उसमें ये गुफ्तगू हुई कि जो हमारा खाना पीना तो ठीक है, आप खाएं, पकवान खाएं, तरह तरह की चीज़ें खाएं, कोई शरीयत मना नहीं करती है, लेकिन एक बात हमेशा पेश नज़र रहना चाहिए कि रमज़ान एक ही महीने का मुख्तसर सा वक्त है, तो जो असल मकसद है तकवा, उसको हमेशा पेश निगाह रखना चाहिए, उसमें कोई कमी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, आप खाए पिए, लेकिन ये मकसद पर हमारा ध्यान ज़रूर रहना चाहिए। अच्छा, इसी सिलसिले में एक और बात है, जैसे दुआ जो मसनून है इफ्तारी की पढ़ना, वो इफ्तारी से पहले है वो दुआ कि इफ्तारी करने के बाद है वो दुआ? आप इफ्तारी कर चुके तो आप दुआ पढ़ेंगे, ज़हब ज़मो वतलतिल औरो वसबतल अजरो इंशाअल्लाह। और अच्छा, और लेकिन रिवायतों में आता है कि इसमें जो है और दुआएं नहीं है, इंसान ने ये ख्वाहिश जाहिर की है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका अजर साबित करे, उसको ये उम्मीद है, अब उसने इबादत कर लिया। बाकी जो दुआएं हैं, आप कोई भी दुआ, आम दुआ, वो इफ्तारी से पहले। रिवायत के जो अल्फाज हैं, रहबत दमो वाली रिवायत के जो अल्फाज हैं, उससे कुछ लोग इस्तेदलाल करते हैं कि ये दुआ जो है इफ्तारी, मतलब जब करने जा रहा है तब पढ़ेंगे। नहीं नहीं, उस वक्त कहाँ, और कहते हैं कि माना बता रहा है कि जब कर लेंगे, बिल्कुल उसके उल्टा है। जी, जब आप इफ्तारी कर लिए, अब आपकी प्यास खत्म हो गई, रहबत दमो प्यास खत्म हो गई, और जब आपने इफ्तारी नहीं किया हो तब आपकी प्यास। रिवायत के अल्फाज क्या है, यानी कि इज़ा अफ्तरा है, क्या है असल में इज़ा का इतलाक? तो दोनों तरह की चीज़ों पे होता है, शुरू करने में भी होता है और खत्म, मतलब एक बड़ा इख्तलाफी मसला है लोगों का। इस हदीस से कोई इश्काल नहीं होना चाहिए। देखिए, वो तो इतना खाने की जो दुआ है बिस्मिल्लाह, ये भी जहन में रहना चाहिए कि बिस्मिल्लाह से इफ्तार करना है, क्योंकि वो एक तरह खाना है, तो शुरुआत जो है बिस्मिल्लाह से करनी चाहिए। बाज़ लोग बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ते हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खाने के वक्त जो साबित है वो बिस्मिल्लाह साबित है। जी, बहुत सारी जो ऐसी दुआएं भी चलती हैं। ये इश्काल किसने जिक्र किया है? ज़हब ज़मअ वतलतिल औरो, रगे तर हो गई, रगे क्या माना तो यही बता रहा है। रगे तर हो गई, रगे कब तर होती है? इफ्तार के बाद, इफ्तार के बाद तर होती हैं, मतलब बिल्कुल वाज़े हैं अल्फाज, हदीस के अल्फाज से बिल्कुल वाज़े हैं, तो वो करने के बाद। जज़ाकल्लाहु खैरन। नाज़रीन, इफ्तारी से मुतालिक हम मशायख की कुछ यादें आप लोगों से शेयर करना चाहते हैं, और ये बहुत खूबसूरत बात होगी और आप लोगों को पसंद भी आएगा।
डॉक्टर नसीम साहब काफ़ी ज़माने तक जो है मदीने में रहे हैं और वहाँ के उलमा और मशायख और वहाँ के दीगर लोगों के साथ इनका उठना बैठना रहा है। शेख सरफराज जो है दाई हैं और ज़मीन पे मैदान में काम करते हैं, तो मैदानी काम करने के हवाले से इनको भी बहुत सारी तहजीबों का अपने यहाँ की पता है। तो हम दोनों से कुछ यादें शेयर करना चाहते हैं और उसमें कुछ शरीयत की और फिकही बातें भी ज़िमनन आती जाएंगी। शेख, इफ्तारी से मुतालिक कुछ यादें आप मदीने की कुछ ताज़ा करें, लोग मदीने से बड़ी मोहब्बत है हमारे नाज़रीन को। आप ये सवाल करते वक्त मदीने का नाम ना भी लेते जी जी तो मदीने का जिक्र ही आता। जी जी, मेरी जितनी उम्र है शायद उस उम्र का आधे से ज्यादा हिस्सा या आधा हिस्सा मदीना। और बड़ी खुशनसीबी की बात है, बहुत खुशनसीबी की बात है, अल्लाह रब्बुल आलमीन सबको मौका दे इसका। तो इस तरह की जो अक्सर यादें हैं उनका ताल्लुक मदीना ही से है। जब भी इफ्तारी का कहीं पर जिक्र होता है तो मुझे मस्जिद नबी की याद आती है। जिन लोगों को नसीब हुआ है वहाँ पे जाना, उन्होंने देखा होगा, वो इस बात की तस्दीक करेंगे, हमारे नाज़रीन में से भी बेशुमार लोग गए होंगे और इफ्तारी का मंजर वहाँ पर देखा होगा उन्होंने। वो मंजर शायद, मुझे ऐसे लगता है कि शायद दुनिया में वो मंजर कहीं और ना होता है। लोगों के अंदर जो खैर का जज्बा और वो मौजू पर हमने बात शुरू की थी इफ्तारी कराने वाली बात, उस जज्बे की हकीकी तस्वीर और उसकी हकीकी तकबीर आपको मस्जिद नबी के अंदर दिखेगी। आप मस्जिद के गेट से अभी कुछ फासले ही पर होंगे कि लोग आपका हाथ पकड़ना, आपसे गुजारिश करना, रिक्वेस्ट करना शुरू कर देंगे। वो ऐसा लगता होगा हमारे दस्तरखान पर कि मतलब आप इफ्तारी करके उन पे एहसान कर रहे हैं। बिल्कुल, आपके हाथ से आपके जूते चप्पल ले लेंगे कि मैं रख के आता हूँ, अल्लाह होगा, और आप हरज और परेशानी में पड़ जाएंगे क्या करूं। हाँ, बसा औकात आप किसी और जरूरत से जा रहे हैं, अभी आपको किसी से मिलना है और कुछ करना है, आप परेशानी में पड़ जाएंगे, बसा औकात आपको मना करना पड़ेगा, झिड़कना पड़ेगा। इतने लोग मतलब बुलाते हैं, ये मंजर वहां पर होता है खैर का ये जज्बा। और ये मंजर हरम के अंदर, हरम के सहन में, हरम के चारों तरफ जितनी सड़कें हैं, बिल्कुल वो आपको कहीं पर पांव रखने की जगह नहीं मिलेगी, वो जज्बा होता है। मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूँ अपने बाज अहबाब में से मदीना के, जो वहां के साकिनीन में से हैं, कि पूरे साल उनके पास बाग है, पूरे साल वो खजूरें जमा करते हैं, उस बाग का कोई भी खजूर वो बेचते नहीं है, उनके पास स्टोर है, उसमें स्टोर करके रखते हैं कि जब रमजान आएगा तो हम इफ्तारी कराएंगे इससे। ये जज्बा है वहाँ पे लोगों का। अच्छा, ये एक बात और मुझे किसी मजलिस में मैंने आपसे सुना था जो है, मतलब सादगी, अभी हम लोग इफ्तारी में इस राह पर बात कर रहे थे या सहरी में, तो वो एक वाकया आपने बताया था कि मतलब कितनी सादगी होती है उस पर, वो बहुत खूबसूरत। मस्जिद नबी की बात बताता हूँ, वहाँ का मंजर कि मस्जिद नबी के अंदर जो दस्तरखान लगते हैं आपको, उस पर क्या मिलेगा, खजूरें होती हैं रोतब, और पानी होगा जमजम, और एक कटोरी दही होगी, और वो रोटी थोड़ा सा वहाँ दूसरे डिजाइन का होता है, वो यहाँ पे मैं नहीं देखता हूँ, तो वो रोटी होगी, और जबादी यानी दही, जमी हुई दही और खजूरें, और उसके साथ एक होता है दग्गा कहते हैं उसको, कैसे होता है वो, सुफूफ की तरह से होता है, पाउडर की तरह, पाउडर की तरह से होता है, वो कई तरह के मसाले डालकर बनाया जाता है, उसको दही में डाल करके और या खजूरों के साथ उसको खाते हैं। मुख्तसर सी ये इफ्तारी होती है मस्जिद नबी के अंदर। उमरा भी मतलब उस बिल्कुल सारे लोग, अमीर गरीब करोड़पति फकीर सब लोग वही इफ्तारी करते हैं। बाहर सहन में जो मंजर होता है, बहुत सारे सुफरों पर चावल भी होता है, और उससे जो वहाँ का उम्माल तबका है उनको इतना फायदा होता है, खाना भी मुयसर हो जाता है, तो बेहतरीन किस्म का चावल, उसके साथ गोश्त, फ्रूट्स वगैरह भी, कुछ जो मौसमी फल होते हैं वो भी उसके साथ होते हैं, जूस होता है। लेकिन आपको इसराफ कहीं नहीं दिखेगा, ऐसी जमीयात है वहाँ पर कि वो जो बची हुई रोटियां या खाने की चीजें बची हुई होती हैं उसको समेट करके इकट्ठा करते हैं, उसको ले जाते हैं, फिर उसका सही इस्तेमाल करते हैं। शेख सरफराज, ये हमारे अपने जो हम लोग छोटे थे तो देखा जाता था कि मतलब हर घर में कुछ भी रहता था, वो इफ्तारी भेजना और फिर मस्जिद में बच्चों का लेके जाना और लोगों का वहाँ जमा होना और एक दूसरे की इफ्तारी करना और खाना, अभी मतलब ये सब नज़र नहीं आता है। असल में माशरा जो है ना हमारा, वो आहिस्ता आहिस्ता जो है इंडिविजुअलिज्म जिसको बोलते हैं, इनफरादियत कि कटते कटते नहीं, पहले होता था कि एक गाँव एक ख़ानदान की तरह होता था, अब आहिस्ता आहिस्ता जो है वो फैमिली का तस्वूर आ गया, यानी ख़ानदान तो ख़त्म ही हो गया, अब मियाँ बीवी बच्चे इतने ही फैमिली का तस्वूर, हम दो हमारे दो वाला तस्वूर आ गया है। तो वो जो हर सतह पे आप देखेंगे ना, यानी हम एक चीज़ मैंने महसूस की कि पहले जो है गांव से कोई आदमी आता था शहर में तो उससे पूछते थे कहाँ जा रहे हो, तो बोलता था मेरे गाँव वाले का घर है बम्बई में, वहाँ जा रहे हैं, यानी गाँव वालों का इतना ताल्लुक था। अब तो ये है कि अगर बेटा माँ बाप को रख ले तो बहुत बड़ी बात है, शादी के बाद पहला कोशिश होती कि माँ बाप से ही अलग हो जाए, तो उसका असर सब चीज़ों में है। तो वो इफ्तार वाले मामले में भी आप देखिए, वरना
ये इस तरह से इफ्तार करने का तस्वुर ही नहीं था कि इंसान अकेले खा ले जी। यानी दो से तीन प्लेट तो ये होते थे कि कहीं ना कहीं भिजवाने, और उसमें जैसे उम्माल की बात इन्होंने की तो ये भी होता था ना कि जैसे हमारे इलाके में बहराम में मेरी पैदाइश है बांद्रा की ईस्ट की और वहीं पे मैं पला बढ़ाऊँ, तो बहुत बड़ा तबका कारीगरों का होता है एम्ब्रॉयडरी के और अलग अलग तरह के कारीगर, तो वो इफ्तार करते थे आकर के मस्जिद में, और हर घर से लाजिमन बगैर मसलक की तफरीक के हर घर से लाजिमन जो है वो इफ्तार पहुंचती थी मस्जिदों में। लेकिन अब ये देखने की वो सिलसिला भी आहिस्ता आहिस्ता, अच्छा मैं छोटा था जब मुंबई लोग आते थे कारीगर वो सुना करता था उनकी जबान से, तो वो कहते थे कि वहाँ की जो आइटम्स होते हैं वो भी मतलब पूरे नहीं खाए जा सकते, इतने ज्यादा होते हैं, मतलब पहले सुनते थे, अब पता नहीं। जी जी, और फिर खास तौर पे ना ये देखिए रमजान में खास तौर पे बच्चों को शौक दिलाने के लिए, यानी बच्चों का भी एक अलग उनका मुआशरा होता था और एक शौक होता था उनका इफ्तार बनाने का, इफ्तार करने का, जोड़ करके रखते थे। आप अगर बच्चों को मुस्बत सरगर्मियों में नहीं रखेंगे तो वो मनफी सरगर्मियों में जाएंगे, तो बच्चों को, बल्कि मेरे ख्याल से तो इस पर एक बाकायदा हमारा अलग से एपिसोड होना चाहिए कि बच्चों की तरबियत और बच्चों का रमजान कैसे होना चाहिए, इंशाल्लाह इंशाल्लाह इस पर रखते हैं। तो ये कि वो बच्चों में शौक पैदा करना रमजान में, दौड़ के इफ्तारी लेकर के जा रहे हैं हम लोग, खुद बचपन में अब्बा के साथ इफ्तारी खरीदना है, सहरी उठना है, बहुत सारे लोगों के साथ ये हुआ कि सुनते थे कि अच्छा सहरी करते हैं सहरी करते हैं, और ऐसा लगता था सहरी कोई अलग ही चीज होती है, और जब उसके बाद उठे सहरी करने के लिए तो पता चला वही दूध तो नहीं, हमको सहरी चाहिए, दूध रोटी नहीं चाहिए, इस तरह की बात। लेकिन बच्चों में भी शौक होता था, और वो ये शौक सिर्फ शौक नहीं, कल को यही मुसलमान और मोमिन बनने वाले हैं ना, तो बच्चों में दीन से ताल्लुक जोड़ने के लिए, दीन से राब्ता जोड़ने के लिए रमजान का पूरी तहजीब से जुड़ते हैं, सहरी से, इफ्तार से, रोजे से, हर चीज से। बल्कि आप देखिए ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस आती है कि हजरत उमर ने देखा किसी को कि वो शराब पी हुए रमजान के महीने में, तो उसको कोड़े लगाए कि मदीना के बच्चे रोजा रखे हुए और तुमने शराब पी हुई है। और एक रिवायत में आता है कि आशूरा में जो है सहाबे किराम रोजा रखते थे और बच्चे भी रोजा रखते थे, और हदीस में आता है कि जब बच्चे जो है वो रोने लगते थे तो उनको खिलौने देकर के बहलाया जाता था। रोजा एक तरह का शियार भी है ना, यानी सिर्फ ये नहीं कि आपने घर में रोजा रख लिया, एक मुस्लिम मोहल्ले में दिखना चाहिए कि रमजान आ गया है, उसके मुस्बत चीजें दिखनी चाहिए, मनफी नहीं कि रोज रात में जा करके मजलिसें कर रहे हैं, उसका मुस्बत और उसका जो पॉजिटिव निशानियां और अलामात दिखनी चाहिए मुआशरे के। जज़ाकअल्लाह खैर, आप दोनों को अल्लाह तबारक जज़ाए खैर से नवाजे। नाज़रीन, इफ्तारी की और रमजान की और सहरी की यादें तो ऐसे बहुत सारी हैं, लेकिन हम नहीं चाहते कि बहुत सारा वक्त इसमें जाए, लेकिन बहुत खूबसूरत बातें हुई जो है इफ्तारी की यादों के हवाले से। अल्लाह तबारक व ताला जो है हमको तौफीक दे वो सुन्नतों के लिए, और मुकम्मल जो रमज़ान की तहजीब है, इफ्तारी की और सहरी की जो तहजीब है, उसको ज़िंदा रखने के लिए अल्लाह तबारक व ताला कबूल फरमाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।